ये पहुंचे अभी हम अपने छोटे से प्लॉट में। नाशपाती की तो हो गई सेटिंग। Work on progress. तड़तड़ाहट झरझराहट ओ बाप रे, गाश बोला क्या हो रहा है। वाइपर भी कंफ्यूज हो गया है। ओ बाबा रे, ओ बाबा। शॉट मिस हो गया। तो यहाँ देखिए दोस्तों, कालीचंग टॉप में ताज़ा ताज़ा बर्फबारी और परे एक छो देखिए नाला कितना भयंकर आया है। यहाँ से नीचे तो नहीं दिख रहा है, पर देखिए कराल गाँव और हम है यहाँ आगे।